थैंक यू रूपा। श्वेत चाचू है। I want the team to enable the screen access to me so that I could share my presentation. Thank you, Irfan, for switching on the video. Welcome, sir. And thank you, Faizan, to switch on your video. Thank you so much, Tahir. I'm trying to share my screen. Just give me a second. We'll start in the next 5 minutes. Thank you for responding. Thank you for participating. Thank you for commenting yes so that you are able to hear me. मैं थोड़ा हिंदी उर्दू इंग्लिश इसमें कॉम्बिनेशन रखूंगा ताकि सबको इसके बारे में समझ में आए। वालेकुम अस्सलाम फैजान, और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका जिन्होंने रिप्लाई कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं सेशन। वरना ऑनलाइन सेशंस में क्या होता है कि आधा टाइम समझ में नहीं आता कि कितने लोग एक्चुअली पार्टिसिपेट कर रहे हैं या कितने लोग पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। एंड रिक्वेस्ट यू टू कीप योरसेल्फ ऑन म्यूट। वी कैन Okay. I request everybody else who's on the call to switch on their videos because aise maza nahi aayega discussion karne mein. Walaikum assalam, Tanveer. We have around 15 participants till now. लोग अभी भी ज्वाइन कर रहे हैं। तो किसी ने फैजान मैसेज कर रहे हैं, पहली मरतबा ऐसे टाइप के सेशंस में आ रहे हैं। कोई बात नहीं, ये सेशन सब लोग के लिए है। ये मेरे जनरल कैटेगरी में डिजाइन किया इस सेशन को। मैं आपसे ये प्रॉमिस करूंगा कि एंड ऑफ द सेशन यू नॉट रिग्रेट अटेंडिंग योर वन आवर और जितना भी टाइम लगेगा इस सेशन के लिए। आई वुड रिक्वेस्ट द टीम टू अगेन गिव मी द एक्सेस टू शेयर द स्क्रीन। आई एम नॉट एबल टू शेयर द स्क्रीन, आई विल गिव यू द एक्सेस बैक। Okay, thank you so much. I'm going to share my screen now. Okay. Brother, can we go ahead with the introduction? Yes, okay. Assalamu alaikum and hello and good evening to one and all present here. You guys, yes. I am Asma and I will be just one second. Asma, just one second. Please record the session. Record on the cloud. Brother Shoaib, you have to record it on the cloud. Okay. Record on the cloud, sir. Yeah. I have given the option. Recording in progress. Okay. Yes. Request all the participants to be muted. Huh? Assalamu alaikum and hello and good evening to one and all present here. I am Asma and I will be hosting today's wonderful session on career counseling. Our speaker today, Mr. Mohammad Shoaib, holds a double master's degree in business, commerce, and social work in counseling. His areas of special interest are professional life coaching, career coaching, skill development, entrepreneurship, and social innovation. Brother Shoaib is a certified personal development coach and has undergone various trainings and courses in the field of neuro-linguistic programs. He has worked with 9 organizations and has started 3 himself. Has completed service activities for more than 2,000 hours
mentored and provided life coaching for over 250 individuals. I welcome Brother Shoaib on behalf of Team TLI. Over to you, brother. Thank you so much, Team TLI. It's an honor to be here. सबसे पहले तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सबसे कि आप अपना वीडियोस ऑन कर दीजिए, क्योंकि आप अपना वीडियोस ऑन रखेंगे तो एक अकाउंटेबिलिटी आएगा कि मुझे पता चलेगा कि सेशन में लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द प्रोग्राम इज टू स्विच ऑन योर वीडियोस, वरना डमीज को सेशन लेने में कुछ मजा है नहीं. थोड़े लोग ऑन रखे हैं और रियली लाइक अप्रिशिएट दोस हु हैव स्विच्ड ऑन. माइक ऑफ कर दीजिए, वीडियो ऑन कर लीजिए, ठीक है. ओके, सो टुडे आज का सेशन जो है, आई एम स्टिल वेटिंग फॉर सम पीपल टू स्विच ऑन द वीडियो. थैंक यू सो मच. थैंक यू सर फॉर स्विचिंग ऑन द वीडियो. थैंक यू आसिफ फॉर स्विचिंग ऑन द वीडियो. All right. If you are able to see the screen, what I have shared, comment yes in the comment box. Comment yes if you are able to see the screen. All right. I want this to be very participative. ठीक है, सबसे पहली चीज तो मैं बोलना चाहूंगा कि अगर मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ कि कमेंट कीजिए तो कमेंट कीजिए सब लोग, ताकि मुझे पता चल रहा है कि आप सब ऑन बोर्ड हैं या नहीं है. सब समझ में नहीं आएगा फिर. एक तो आप लोगों ने वीडियोस ऑफ कर दिया है, वीडियोस ऑन कीजिए, अपना माइक स्विच ऑफ कीजिए. तो ये सेशन के चार नॉर्म्स हैं. सेशन स्टार्ट करने से पहले बिस्मिल्लाह, विल बी स्टार्टिंग द सेशन. सबसे पहले ऑन टाइम पे रहना बहुत जरूरी है लाइफ में. आप कोई भी करियर चूज कीजिए, आप जहां भी जा रहे हैं जो भी कर रहे हैं, सबसे पहली चीज ये है कि अपना टाइमिंग सही रखिए, ठीक है. जब कोई आपको बोलता है 7:30 तो आप 7:30 ज्वाइन कर लीजिए, 7:35 नहीं होना चाहिए. द सेकेंड थिंग ऑफ द टू एनेबल यू टू बी द बेस्ट इन द सेशन इज टू स्विच ऑन योर वीडियो कैमरास. एंड द थर्ड थिंग, आपके पास एक नोटबुक और पेन नहीं है तो आप ये सेशन अच्छे से अटेंड नहीं कर पाएंगे. मैं आपको 30 सेकेंड दे रहा हूँ, एक नोटबुक एक पेन ले लीजिए ताकि आप सेशन अच्छे से अटेंड कर पाए. यू विल बी एबल टू यूटिलाइज दिस फुली. If you don't have a notepad or a pen, it is going to be useless. तब तो आपको सुना ना सुन क्या को? नहीं नहीं, ये ऑनलाइन चल रहा है सिस्टम में. अच्छा. हम ना ये कर लिया कलेक्शन. अमर. Okay. The third thing is to be participative. आपको जब भी कुछ एक्टिविटीज दे रहा हूँ मैं, आपको लिखना है या पार्टिसिपेट करना है, आप हाथ उठा के बोल सकते हैं. प्लीज डू दैट. आई एम वेरी ओपन टू हैव ए पार्टिसिपेटिव सेशन. जब मैं वन ऑन वन सेशन करता हूँ तो सेशन का मजा ही कुछ अलग होता है. बट ये ऑनलाइन नॉर्म है, आप कहीं और बैठे, मैं कहीं और बैठा हूँ, बट लेट्स मेक द बेस्ट आउट ऑफ दिस सेशन. एंड द लास्ट पार्ट इज, आप अपने आप को म्यूट रखिए, आपके डिस्ट्रैक्शन को आप बंद कीजिए, ताकि आप इस सेशन से 100% बेनिफिट उठा पाए. मैं देख रहा हूँ कि आप सब लोग अपने नोटपैड से रेडी हो जाइए, अपने पेन आपके पास रखिए. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके बिना आपका मतलब ही नहीं बनता है इस सेशन में अटेंड करने का, ठीक है. तो सबसे अभी कुछ मुझे लग रहा है कुछ एनर्जी लो है, थोड़े लोग वीडियोस ऑन कर रहे हैं, थोड़े लोग वीडियोस ऑफ कर रहे हैं, तो कुछ एनर्जी मैं चाहता हूँ इस रूम में आ जाए. एनर्जी इज वेरी इंपॉर्टेंट. विदाउट एनर्जी मुझे नहीं लगता कि हम इस सेशन को आगे ले जा पाएंगे, ठीक है. तो ओके, जस्ट एक सेकेंड, मेरा स्क्रीन क्या हुआ. ओके, सो जो भी सेशन के एंड तक रहेगा उसको मैं एक ऐसे दो डॉक्यूमेंट्स देने वाला हूँ, जो डॉक्यूमेंट्स आपके लाइफ में, आपके करियर सिलेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं. वो डॉक्यूमेंट्स मैं आपको अभी शेयर कर रहा हूँ, दिखाने वाला हूँ कि वो डॉक्यूमेंट्स की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है. तो एक तो रहेगा, अगर आप एंड तक इस सेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एंगेजिंग हैं, तो मैं आपको एक ऐसी वर्कबुक देने वाला हूँ जिस वर्कबुक में ऑल द करियर डिटेल्स हैं, आपके सारे डिटेल्स, आप जितने भी कौन सा करियर लेना चाह रहे हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन रहेगा. इस सेशन में अगर आप 10th पास हैं, अगर आप 12th पास हैं,
अगर आप जॉब भी कर रहे हैं, अगर ऑलरेडी कोई अच्छे जॉब में है, ये सेशन सबके लिए है। अगर आप सोच रहे हैं कि सेशन में बोलूंगा आप ये कोर्स कर लीजिए, उसके बाद ये जॉब रहेगा, आप ये जॉब कर लीजिए, ये गूगल बहुत अच्छी तरीके से कर रहा है ऑलरेडी। आप गूगल में जाके मारेंगे व्हाट यू कैन डू आफ्टर 10, यू विल गेट द इन्फॉर्मेशन वेरी इजीली। आप जाके बोलेंगे व्हाट यू कैन डू आफ्टर 12, I request everybody to switch off their mics, please. जो भी है अपने माइक ऑफ कर लीजिए। रियाज भाई प्लीज स्विच ऑफ द माइक। थैंक यू। तो ये सेशन सब लोग के लिए है, ये एक ऐसा फॉर्मूला है कि आप यूज कर सकते हैं आपके करियर में टू आइडेंटिफाई कि मैं क्या हूँ एज ए पर्सनल इंडिविजुअल और कौन सी इंडस्ट्री में आई बी एबल टू कॉन्ट्रीब्यूट माई 100%। क्योंकि लाइफ में ऐसा रहता है कि 80% आपकी जिंदगी का आप काम करने में निकाल देते हैं, ठीक है। आप 23 या 24 ईयर्स में अपने पढ़ाई खत्म करते हैं, उसके बाद आपका जॉब शुरू हो जाता है। थोड़े लोग इवन अर्ली दे स्टार्ट देयर जॉब्स, तो उसमें क्या होता है, योर 80% ऑफ योर लाइफ, आपकी जिंदगी निकल जाती है आपकी जॉब करने में। एंड इफ यू डोंट चूज द राइट करियर, अगर आप सही इंडस्ट्री, अगर आप सही जॉब में नहीं है, तो आप अपनी 80% ऑफ योर लाइफ यू आर वेस्टिंग। आप खुश नहीं रहेंगे, आप एवरी टाइम विल बी कंप्लेनिंग। आप अल्लाह से हमेशा ये करेंगे कि अरे यार इतना मैं नमाज पढ़ता हूँ, इतनी सारी चीजें करता हूँ, फिर भी अल्लाह ने मुझे अच्छा जॉब नहीं दी, अल्लाह ने मुझे रिस्क नहीं दिया, अल्लाह ने मुझे सही जगह पे नहीं रखा है। बट ये हमारी चॉइस होती है कि हम लोग अपनी जिंदगी में थोड़ी मेहनत करें और एक सही करियर को चूज करें, ठीक है। मैं अभी चाहता हूँ कि आप लोग, आपका बैकग्राउंड मुझे चाहिए कि आपके नाम तो मुझे पता चल रहे हैं कि इसमें हैं बहुत सारे लोग, बट आपका एजुकेशन बैकग्राउंड चाहिए और आपका ड्रीम जॉब कमेंट कीजिए। मैं आपको 30 सेकंड दे रहा हूँ, कमेंट व्हाट इज योर एजुकेशन लेवल। अगर आप बीकॉम कर रहे हैं तो बीकॉम लिखिए, ड्रीम जॉब है आई वांट टू बी एन अकाउंटेंट, राइट अकाउंटेंट, बीकॉम अकाउंटेंट, आई विल बी एबल टू सी इट। Okay, you are a student. Okay, your dream job is to be a CA. Okay, teacher, you are doing MA. Okay, Naeem wants to be a teacher. Fantastic. Abu Talha wants to do MA in engineering. Rahila Tabassum, B.Ed. Excellent. MA, B.Ed. I want to be a doctor. My dream job is to be a doctor. Fantastic. Okay. I want everybody, har koi, please comment kijiye ki aap का ड्रीम जॉब क्या है, आपकी एजुकेशन क्या है, ठीक है। एमए सोशियोलॉजी इन बिजनेस एंड ट्राई टू बिकम ए दाई, माशाल्लाह, ओके। एमए बीएड, सो मुझे लग रहा है बहुत सारे लोग टीचिंग फील्ड में इंटरेस्टेड हैं इस ग्रुप में। पीएचडी, वर्किंग एज ए टीचर, फैंटास्टिक। माय ड्रीम इज टू बिकम ए रियल एस्टेट बिजनेसमैन, ओके ओके। यू वांट टू बी ए पीएचडी इन फिजिक्स, ओके। इस्लामिक स्कॉलर, बढ़िया है। BCA करना चाहते हैं आप, सही है, वेरी गुड। तो थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग, ठीक है। मैं अभी आपको एक स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। इंडिया में देर आर 7 कैटेगरीज ऑफ जॉब्स विच आर वेरी फेमस। आपने जिंदगी में आपके ये बार इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा कि मुझे इंजीनियरिंग करना है, मुझे अकाउंट से फाइनेंस में रहना है, मुझे कंप्यूटर एप्लीकेशन से IT फील्ड में रहना है, मुझे मेडिसिन फील्ड में रहना, जैसे डॉक्टर्स बनना चाहते हैं, आई वांट टू बी ए मैनेजर, मैनेजमेंट फील्ड में रहना चाहते हैं, लॉ करना चाहते हैं, या फिर डिजाइनिंग। तो ये 7 चीजें इंडिया में एक स्टैंडर्ड है, 80% ऑफ द स्टूडेंट्स चूज दीज कोर्सेस। हाउ मेनी ऑफ देम एग्री, यस और नो कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में। 80% ऑफ द पीपल सेलेक्ट अमंग दीज कैटेगरीज कि उनको लाइफ में क्या करना है। सबसे पहला रीजन इसका क्या होता है कि हमारे पास अवेयरनेस नहीं है, ठीक है। अभी मैं शेयर करने वाला हूं द नेक्स्ट स्क्रीन, वेर एक ऐसे यूनिक करियर चॉइसेस है लाइफ में कि आप टी टेस्टिंग, किसने टी टेस्टिंग के बारे में पहले सुना है, अपना हाथ ऊपर कर लीजिए। टी टेस्टिंग एक जॉब है, आपके 5-star होटल्स में आप जाएंगे, आपको टी टेस्ट करना है, उसके बारे में आप डिटेल्स उसको बोलेंगे, वो टी के बारे में फीडबैक आप शेफ को देंगे, and then you get paid to do that tea tasting. And the second, mountaineering. Bahut sare log ko ek craze rehta hai ki physical, they are very active, they want to be into mountaineering, they want
to go outside and do things. That is a career. You get paid for that. आपको वो करने का पैसा मिलेगा. तो veterinary acupuncturist, जो acupuncture होता है, जो अलग type का healing होता है, तो this is for animals. जो veterinary हम लोग बोलते हैं, या जानवरों के लिए एक तरीके का doctor होते हैं. And they get paid really well. Toy maker, आपने किसी ने सुना है पहले toy maker के बारे में? आपको toys design करना पड़ता है. जो आपने एज अप्रोप्रिएट टॉयज लाइक 3 साल के बच्चों के लिए, पांच साल के बच्चों के लिए आपको टॉयज डिजाइन करने के भी पैसे मिलते हैं. एंड वॉइस ओवर आर्टिस्ट, अगर आपको लगता है आपकी वॉइस बहुत खूबसूरत है, आपकी वॉइस अच्छी है, आपकी वॉइस पे दम है, तो आप वॉइस ओवर कीजिए, आपको उसका भी पैसा मिलेगा. तो दीज आर सम ऑफ द यूनिक करियर चॉइसेस जो हम लोग परस्यू कर सकते हैं. ठीक है, इट्स जस्ट टू गिव यू एन आउटले. मैंने बोल रहा हूँ कि यही है, आप जाके इस साथ में ही कर दीजिए. नहीं, आपने ऑलरेडी आपके पैशन आपने मुझे शेयर किए हैं, वी विल टेक केयर ऑफ इट. सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपकी लाइफ में ये समझना जरूरी है कि आपका करियर चॉइस एक प्रोसेस है. ठीक है, आपका करियर ऐसे नहीं है कि आप इधर बैठे, आप इधर से उठ के चले गए, आपका करियर रेडी हो गया. इट्स नॉट लाइक दैट. करियर चॉइस एक प्रोसेस है. बीवी ने इनकार कर दिया. मैं रिक्वेस्ट करूंगा सबसे कि अपना माइक प्लीज ऑफ कर दीजिए. मैं इधर सब ऑफ नहीं कर पा रहा हूं, मेरे सब इश्यू. रिक्वेस्ट एवरीबॉडी टू स्विच ऑफ देयर माइक्स. ओके, तो आपका करियर चॉइस क्या है? एक प्रोसेस है. तो आप बचपन से आप क्या सुन रहे हैं? आप पहले डिसाइड करते हैं कि मुझे क्रिकेटर बनना है या मुझे कुछ बनना है. फिर आप एजुकेशन में आते हैं. फिर आपका 10th में सबसे इंपॉर्टेंट आपने क्या लिया है? साइंस लिया है, कॉमर्स लिया है, आर्ट्स लिया है. देन योर 12th. 12th के बाद आप फिर क्या स्ट्रीम सेलेक्ट कर रहे हैं? ऑल दीज थिंग्स इट्स अ प्रोसेस. ये बचपन से आपके होते आ रहा है. आपको लग रहा है कि अभी आप करियर डिसाइड करने वाले हैं. आई एम सॉरी, यस यू कैन गिव इट अ डायरेक्शन. आप उसको एक सही डायरेक्शन दे सकते हैं, लेकिन आपके बचपन से आपका करियर डिजाइन हो रहा है. आपके साइकोलॉजी में इट्स ऑलरेडी फिटेड कि आपको ये करना है. आपका एजुकेशन भी उस हिसाब से हो रहा है. तो मैंने क्या किया है, इसको एक फॉर्मूला मैंने डिसाइड किया है. दिस फॉर्मूला इज एक्सीलेंट. आप कोई भी फील्ड में, आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, आप टीचर बनना चाहते हैं, आप PhD बनना चाहते हैं, यू कैन वैलिडेट. आप समझ सकते हैं कि क्या ये करियर मुझे परफेक्ट रहेगा. ठीक है, द करियर चॉइस फॉर्मूला, ये सबसे इंपॉर्टेंट है. अगर आप नोट्स ले रहे हैं तो नोट्स ले लीजिए, स्क्रीनशॉट्स ले रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है. प्लीज एक्टिवेट रहिए, गाने मत गाइए इधर, कोई पता नहीं म्यूजिक डाल रहा है इधर, तो ये सब मत कीजिए. तो एक्टिवेट रहिए so that you can benefit from this session. आप इससे कुछ सीखे जाइए. ठीक है, the career choice formula में this is called the 6P formula. What is it called? It's called the 6P formula. अगर आप मुझे सुन सकते हैं तो comment कीजिए comment section में. 6P, comment 6P in the comment section. If you are able to hear me, excellent answer. Thank you. Thank you everybody who's posting 6P. It's called the 6P formula. Thank you everybody who's commenting. Excellent. Thank you for the participation. There are abhi session mein 60 log hain. Usme se mujhe lag raha hai 10-12 log hi active hain. Please comment kijiye, participate kijiye, taki aap is session se zyada seekh ke jaye. To 6P formula ka sabse pehla step hota hai to know what is your potential. Aap किस चीज में अच्छे हैं, आपका पोटेंशियल क्या है, आपका माइंडसेट क्या है लाइफ में कि आप क्या अचीव कर सकते हैं. सेकेंड चीज जो है आपकी पर्सनैलिटी. मैं एज ए इंडिविजुअल है, मैं शोएब एज ए इंडिविजुअल, मेरी पर्सनैलिटी क्या है. मैं एक एक चीज भी आपको इन डेप्थ समझाऊंगा इसमें, प्लीज फोकस बनाइए रखिए. थर्ड चीज है मेरा प्रोफाइल. आज तक, इस दिन तक, इस वक्त तक मेरा एजुकेशन बैकग्राउंड क्या है? एम आई इंटू मास्टर्स, एम आई इंटू बैचलर्स, मेरा स्ट्रीम कौन सा है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है. द फोर्थ स्टेप इज द पैशन. क्या आपके पास वो जज्बा है कि आप वो काम करेंगे जाके जिंदगी में? आपके 30 साल, 40 साल, आर यू रेडी टू डेडिकेट डूइंग द जॉब? दैट इज कॉल्ड द पैशन. फोर्थ थिंग इज, अगर आप ये चार चीजों में क्लियर हो गए, फोर्थ थिंग इज द पाथ. आपका जो रास्ता है, आपकी इंडस्ट्री आपको क्लियरली दिखाई देगी. एंड द लास्ट थिंग इज, आपको एक प्लान चाहिए कि मेरा ड्रीम जॉब मुझे अचीव करने के लिए कहाँ
और क्या क्या चीजें करनी चाहिए. एवरीबडी इज क्लियर विद दिस आई होप. द 6P फॉर्मूला एवरीबडी इज एबल टू लिसन टू मी. ठीक है, द 6P फॉर्मूला पोटेंशियल, योर पर्सनैलिटी, योर प्रोफाइल, योर पैशन, योर पाथ एंड योर प्लान. एक्सेलेंट. नेक्स्ट जा रहे हैं. सबसे पहला पी, प्लीज आपने नोटबुक्स कर लीजिए. सबसे पहला पी, लेट अस गो इन डेप्थ. अगर आपके पास पेन नहीं है, आपके पास बुक नहीं है, आई गिव यू 30 seconds. आपके पास 30 seconds है, उठिए, भागिए, अपना पेन और बुक लेके आके रखिए इधर, वरना इसके सिवा आपका सेशन यूजलेस हो जाएगा. यू हैव 30 seconds माय डियर फ्रेंड. I hope everybody has a notebook and pen. Please comment yes in the comment box so that I can start, because this is something which is going to help you for the rest of your life. ये ऐसा कोई normal session नहीं है कि आप इसमें आके एक से एक बार करके निकल गए और आपका दिमाग खराब हो गया, ऐसा नहीं. दिस इज गोइंग टू बी अ वेरी इन डेप्थ सेशन फॉर यू. 15 minutes हो गए हैं, लेट अस मेक द बेस्ट ऑफ इट. थैंक यू सो मच फॉर एवरीबडी हु इज रिप्लाइंग. अमरीन, अबुतलहा, मुख्तियार एहसन, परपेंडिकुलर जी आपका नाम पता नहीं क्या है, बट थैंक यू सो मच. मोहम्मद इरफान, असमा, थैंक यू एवरीबडी. द फर्स्ट पी इज कॉल्ड द पोटेंशियल. पोटेंशियल में चार चीजें इंपॉर्टेंट है. एस स्टैंड फॉर स्ट्रेंथ, रिकीजिए. S stands for strengths. W stands for weaknesses. आपके weaknesses क्या हैं? O stands for opportunities. O stands for opportunities. And the T, the fourth one, stands for threats. The very first is strength, weakness, opportunity, threat. Strength, weakness, opportunity and threat. This is called the SWOT analysis. आज अभी इसी वक्त हम लोग स्वॉट एनालिसिस करने वाले हैं आपके पर्सनल ब्रांडिंग का. प्लीज नोटबुक लीजिए. सबसे पहला क्वेश्चन लिखिए, व्हाट डू यू डू बेस्ट. आपकी जिंदगी में आपका कुछ भी हो सकता है, सबसे पहला क्वेश्चन नंबर 1 डालिए, आंसर लिखिए, व्हाट डू यू डू बेस्ट. इफ यू हैव रिटन द आंसर, प्लीज यू कैन सम अप, इफ यू कैन रिप्लाई कि व्हाट डू यू डू बेस्ट इन लाइफ. मैं क्रिकेट अच्छा खेलता हूँ, या फिर मैं बातचीत करने में अच्छा हूँ. I am good at writing, I am good at research, I am good at giving dawah to people, I am good at influencing people, I am good at something. What is it that you are good at? Write 3 to 4 points. ये मायने नहीं रखता, आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप जॉब में हैं. Write this question. What do you do best? 1, 2, 3. I want 3 points to be written in your notebook. Teaching, you do teaching best. Teaching skills, excellent. I am good in debate, I can effectively interact with people. Good in motivation, fantastic. Good in writing. Aap ek nahi, do teen option likhe apni notebook mein. Writing skills, excellent. Write networking skills, jo sabse important hai aaj ki duniya mein, network karna, very good. Thank you, answer, for participating. And going to the next question, question number 2 likhe, what tasks do you avoid doing because of lack of confidence? ऐसे रोजमर्रा की जिंदगी में आपके कौन से काम हैं जो आप अवॉइड करते हैं क्योंकि आपके पास वो करने का कॉन्फिडेंस नहीं है. मैं रिपीट कर रहा हूं, आपके रोजमर्रा की जिंदगी में ऐसे कौन से काम हैं जो आप अवॉइड कर रहे हैं क्योंकि आपके पास वो करने का कॉन्फिडेंस नहीं है. एक एग्जाम्पल क्या है, मैं लोगों से बात करने में मुझे डर लगता है, बड़ी बड़ी ग्रुप्स में मैं जाता ही नहीं, पार्टीज या फंक्शंस में. आई अवॉइड गोइंग टू सेशंस, इवेंट्स, क्योंकि मुझे लगता है लोग मुझे खड़ा कर देंगे उधर बात करने के लिए, मुझे डर लगता है. ऐसी कौन सी चीजें हैं, व्हाट टास्क डू यू अवॉइड डूइंग बिकॉज यू हैव लैक ऑफ कॉन्फिडेंस. कौन सी चीजों में आपको कॉन्फिडेंस नहीं है मेरे भाई या बहन, प्लीज लिखिए उसमें. स्पीकिंग स्किल्स, मेनी थिंग्स, टेकिंग एन इनिशिएटिव से आपको डर लगता है. कम्युनिकेशन स्किल्स, फैंटास्टिक. मेनी थिंग्स में से आप आइडेंटिफाई कीजिए 3 things. 1, 2, 3, मुझे ये 3 चीजें करने में डर लगता है, मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है. मुझे बाइक राइडिंग करना, फॉर एग्जाम्पल, इट कैन बी एज सिंपल एज दैट. मुझे गाड़ी चलाने में डर लगता है क्योंकि आई माइट फॉल एंड हैव एन एक्सीडेंट. ठीक है, टॉकिंग इन ग्रुप, स्पीकिंग इंग्लिश, यस,
लैंग्वेज कम्युनिकेशन कैन बी बैरियर. मुझे अच्छा जॉब मिल रहा है बट मैं जॉब लेने के लिए डर रहा हूँ क्योंकि उधर सब सिर्फ इंग्लिश ही बात करते हैं. आई एम स्केर्ड टू स्पीक इंग्लिश. देयर इज लैक ऑफ कॉन्फिडेंस. ब्यूटिफुल एक्सीलेंट फैंटास्टिक. थैंक यू फॉर रिफ्लेक्टिंग. थर्ड क्वेश्चन आपकी नोटबुक पे. हाउ कैन यू टर्न योर स्ट्रेंथ्स इनटू अपॉर्चुनिटीज. थोड़े लोग आंसर किए थे इधर. मैं स्क्रॉल अप कर रहा हूँ मेरा चैट बॉक्स. यू आर वेरी साबिया ताहिर ने रिप्लाई किया था. आई एम वेरी गुड एट टीचिंग एंड स्पीकिंग. आप ये दो स्किल्स लेके क्या उससे कुछ अपॉर्चुनिटीज आपको मिल सकते हैं इन टर्म्स ऑफ जॉब्स, इन टर्म्स ऑफ डूइंग प्रोजेक्ट्स, इन टर्म्स ऑफ गेटिंग न्यू नेटवर्किंग स्किल्स, गेटिंग न्यू प्रोजेक्ट्स. राइट दैट डाउन. आपकी जो स्ट्रेंथ, पहला क्वेश्चन आपका जो लिखा था आपने, उससे रिलेटेड ये थर्ड क्वेश्चन है. हाउ कैन यू टर्न योर स्ट्रेंथ्स इनटू अपॉर्चुनिटीज. उसमें आपको क्या अपॉर्चुनिटीज को क्या बोलेंगे, हाँ क्या आपको चांसेस मिल सकते हैं. इफ आई हैव टू सिंप्लीफाई दिस, lack of knowledge. Masroor is saying lack of knowledge. Yes, that can be a weakness for you, but how can you convert your strengths? For example, mera example deta hu so that you understand very good. Okay, meri strengths kya hai. I am good at talking and influencing to people. To mera third answer ye rahega, kya main talking se ek cheez kar sakta hu teaching, aur ek cheez kar sakta hu public speaking, aur ek cheez kar sakta hu motivational speaker, aur ek cheez kar sakta hu I can be good at partnerships. Starting a good coaching center. Wahid Wani ने कहा fantastic, very good reflection. आप teaching में अच्छे हैं, आपकी opportunity क्या है, आप एक coaching center खोल सकते हैं. Beautiful, very good. This is the kind of answers I'm looking for. First question, second, third, let's go to the fourth question. ये अभी हम लोग पहले P में हैं to identify your potential. Okay? Could any of your weaknesses prevent you from succeeding? आपके जो weaknesses थे question number 2 में कि मुझे इंग्लिश बात करने से डर लगता है. इज दैट स्टॉपिंग यू टू गेट योर ड्रीम जॉब? यस और नो? मेरी वीकनेस ये है कि आई एम नॉट कॉन्फिडेंट इन गोइंग एंड टॉकिंग टू पीपल. यू विल नॉट गेट अ जॉब बिकॉज यू आर नॉट कॉन्फिडेंट इन गोइंग एंड टॉकिंग इन इंटरव्यूज. इफ यू आर नॉट कॉन्फिडेंट इन समथिंग दैट विल स्टॉप यू फ्रॉम सक्सीडिंग, दैट विल स्टॉप यू फ्रॉम गेटिंग द career what you want, that will stop you from getting a dream job. Fantastic. Thank you so much for participating. Comment yes if this slide was helpful for you. We are done with the first slide, potential, identifying your potential. Comment yes, everybody. Mujhe saath ke saath yes chahiye comment box mein. Everybody. Thoda energy chahiye mujhe room mein. Thodi energy chahiye. Thode log soch rahe hain. Very good. I want some energy. Very good. Aisha, Fayaz, Sajjad, thank you so much for participating. सलमा, असमत, थैंक यू सो मच. पहला स्लाइड हम लोग खत्म कर चुके हैं. चार चीजें देखिए, आपकी स्ट्रेंथ्स क्या है, आपकी वीकनेसेस क्या है, आपकी वीक स्ट्रेंथ्स को आप अपॉर्चुनिटीज कैसे बना सकते हैं, आपकी वीकनेसेस आपको कैसे स्टॉप कर रही है आपके सक्सेस जर्नी में. यस, लेट्स गो टू द सेकेंड स्लाइड. एक्साइटेड? अगर ये रियल सेशन होता, अगर मैं आपके साथ होता, अभी इसकी एनर्जी कुछ और होती. ठीक है, बट नो प्रॉब्लम. लेट्स गो टू द सेकेंड स्लाइड. पर्सनैलिटी, ये सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है सेशन का. आपका नोटबुक रेडी रखिए, एक क्विज आने वाला है. दिस विल हेल्प यू आइडेंटिफाई योर पर्सनैलिटी. नाउ देयर आर फोर टाइप ऑफ पर्सनैलिटी टेस्ट व्हाट आई डू फॉर माय स्टूडेंट्स या जो भी जॉब्स में जिसको हेल्प चाहिए. सबसे पहला है पर्सनैलिटी टेस्ट जो आपके इंडिविजुअलिस्टिक कैरेक्टरिस्टिक्स को बयान करता है. सेकेंड है आपका इंटरेस्ट इन्वेंटरीज, मतलब आप किस चीज में इंटरेस्टेड हैं उसके बारे में हम लोग इसमें आइडेंटिफाई करते हैं. थर्ड आपका स्किल असेसमेंट, आपके पास कौन से हार्ड स्किल्स हैं, आपके पास ऐसे कौन से सॉफ्ट स्किल्स हैं जो आपके जॉब में, आपके करियर में चार चांद लगा देंगे. फोर्थ वैल्यू असेसमेंट, आपका वैल्यू क्या है. मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ. अगर हमारा वैल्यू, अगर आप हमारी कम्युनिटी से आते हैं तो हम लोग बोलते हैं कि will not work with the alcoholic companies. आपका वैल्यू प्रोपोजिशन क्या हो गया, जो भी कंपनीज अल्कोहल से डील कर रही है विल नॉट वर्क विद देम. दैट इज कॉल्ड योर वैल्यू असेसमेंट्स. आपका वैल्यूज क्या है लाइफ में. ठीक है, आर यू ऑल रेडी? मैं सबके चेहरे एक बार देखना चाहता हूँ. आई वॉन्ट टू सी एवरीबडी. एक ओके, एक्सेलेंट.
लेट अस गो टू द पर्सनालिटी क्विज अगेन. एक क्विज आपके पास अभी आने वाला है. दिस क्विज, टेक दिस क्विज सीरियसली. ये साइंटिफिकली प्रूवन क्विज है. इसके चार रूल, पांच रूल्स हैं. 10 क्वेश्चन है इसमें. आपको तीन ऑप्शंस दिए जाएंगे ईच क्वेश्चन में. हेलो नो, सेलेक्ट वन ऑप्शन आउट ऑफ द थ्री. अरे ये मिसनिश आई तसनिश कई के इसे मार कर आता है. Switch off your mics, please. Request the other participants to please mute your mics. Thank you. So the second is, हर क्वेश्चन में आपको तीन ऑप्शन दिए जाएंगे. ऑप्शन टू, ऑप्शन थ्री. थर्ड है, आपके पास सिर्फ 15 सेकेंड रहेंगे उस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए. सो स्क्रीन देखते रखिए, आपके नोटबुक और पेंसिल्स रेडी रखिए. एवरी क्वेश्चन के एक वैल्यू रहेगा. उसके 0 मार्क्स रहेंगे, उसके 10 मार्क्स रहेंगे, या फिर उसके 20 मार्क्स रहेंगे. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट नोट करने की बात क्या है कि आपका मार्क्स डिटरमाइन नहीं कर रहा है कि आप अच्छे हैं या बुरे हैं. आप अगर 0 लेवल में हैं तो 0 ही सेलेक्ट कीजिए. मैथ्स इज रिलेटेड टू नॉट योर इंटेलिजेंस इन दिस, इट्स जस्ट योर पर्सनैलिटी. आंसर व्हाट इज राइट. आपके मार्क्स आपको कोई भी जज करने वाला नहीं है. अगर कोई भी आप उसको ले करेक्शन करके आपको कुछ कमेंट्री देने वाला नहीं है, ठीक है. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. लास्ट इज कीप ट्रैक ऑफ योर पॉइंट्स. आपके पॉइंट्स एक नोटबुक पे लिख लीजिए ताकि एंड में आप वो सारे पॉइंट्स ऐड करके आपका रिजल्ट एनालाइज कर सकते हैं. आर यू ऑल रेडी? कमेंट यस. कमेंट यस इन द कमेंट बॉक्स. एवरीबडी प्लीज कमेंट यस इन द कमेंट बॉक्स इफ यू आर रेडी विद योर पेन पेंसिल एंड ऑल यू हैव इज जस्ट 15 सेकंड टू आंसर एवरी राइट. ये टाइमर विद मी, ठीक है. विल गो बाय चांस. मैं टाइमर लगाऊंगा मेरी वॉच में. 15 सेकंड रहेगा आप सबके पास. थैंक यू सो मच एवरीबडी फॉर पार्टिसिपेटिंग. लेट अस गो. द फर्स्ट स्लाइड इज हियर. हाउ वुड योर फ्रेंड्स डिस्क्राइब यू एज? आपके दोस्त आपको किस तरीके से डिस्क्राइब करते हैं? सबसे पहला क्रिएटिव, मैं बहुत क्रिएटिव बंदा हूँ. सेकेंड, या फिर आप बहुत फ्रेंडली हैं. थर्ड, या फिर आप बहुत स्मार्ट हैं. आप क्रिएटिव सेलेक्ट कर रहे हैं तो आपके पॉइंट्स उसमें 0 हैं. मतलब इधर मार्क्स आर नॉट रिलेटेड टू योर इंटेलिजेंस. प्लीज आपने आपको 20 मत दे दीजिए क्योंकि इसमें ज्यादा मार्क्स है. नो, प्लीज बी ऑनेस्ट. स्विच ऑफ योर माइक्स. प्लीज बी ऑनेस्ट. स्विच ऑफ योर माइक्स. वेरी फर्स्ट क्वेश्चन. हाउ वुड योर फ्रेंड डिस्क्राइब यू एज? क्रिएटिव, फ्रेंडली, स्मार्ट. माइक ऑफ करिए. Mr. Mumtaz, please request you to mute your mic, please. Thank you. सेकेंड स्लाइड में जाते हैं. तीन में से एक सेलेक्ट कीजिए. ये सेकेंड क्वेश्चन है. सेलेक्ट वन. आर यू हार्ड वर्किंग? सॉरी, डू यू वर्क हार्ड और डू यू वर्क फास्ट और डू यू वर्क स्मार्ट? आप जिंदगी में आज तक का बोलिए, फ्यूचर का मत बोलिए कि मैं फ्यूचर में वर्क स्मार्ट करने वाला हूँ. नहीं, आज तक, अभी तक, इस वक्त तक आप हार्ड वर्किंग करते आ रहे हैं या अपने काम को तेजी से खत्म करते हैं या आर यू फिनिश योर वर्क इन ए स्मार्ट वे? थ्री ऑप्शंस. अगर आप वर्क हार्ड सेलेक्ट करते हैं आपका पॉइंट 0 है. वर्क फास्ट सेलेक्ट करें आपके पॉइंट 10 है. वर्क स्मार्ट सेलेक्ट करें आपके पॉइंट 20 है. ऑलराइट सर, अगर तीनों में से एक भी ना हो तो? जो भी रिलेटेबल है आपको उसमें दीजिए. विच इज नियरेस्ट टू योर साइकोलॉजी? गुड क्वेश्चन. ये मैं बोलना भूल गया. अगर आपके तीन में से एक भी नहीं है, जो भी नियरेस्ट है, जो भी आपको फील लाइक फील गुड फैक्टर देगा, उसको आप सेलेक्ट कीजिए, ठीक है. वेरी गुड. नेक्स्ट स्लाइड, थर्ड क्वेश्चन. पिक वन. आर यू द आर्टिस्टिक वन? या फिर आपको मैथ और साइंस में आप ब्रिलियंट है, या आपको हिस्ट्री पसंद है? आर यू द आर्टिस्टिक वन? आपको मैथ्स पसंद है, साइंस पसंद है, या फिर आपको हिस्ट्री पसंद है? मेरे दोस्त कमेंट की, इसको कमेंट मत कीजिए, इसको लिख लीजिए नोटबुक में. Yes, I. It's a humble request for everybody to please mute yourself. किसी टाइप की मूवीज आपको पसंद है? सबसे पहले एक्शन एंड एडवेंचर. सेकेंड इज कॉमेडी या फिर इंस्पिरेशनल मूवीज. थर्ड, हिस्ट्री के बारे में डॉक्यूमेंट्रीज आपको पसंद है जो रियल लाइफ के होती हैं. ओके, सेलेक्ट वन. विच मूवी जॉनर्स? जॉनर्स मतलब कौन सा
तरीके के मूवीज आपको पसंद है? एक है एक्शन एडवेंचर, कॉमेडी इंस्पिरेशनल, हिस्ट्री या डॉक्यूमेंट्रीज? राइट, हिस्ट्री एंड डॉक्यूमेंट्रीज थोड़े लोग कमेंट कर रहे हैं, फैंटास्टिक। राइट योर आंसर्स, आई वांट यू टू राइट योर, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो आपके मार्क्स है ना, आप मार्क्स लिखिए, आप आंसर्स मत लिखिए, आपके मार्क्स आपके नोटबुक पे लिखिए, इस क्वेश्चन में आपने कितने मार्क्स लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉर विच ऑफ दीज एक्टिविटीज डू यू एंजॉय द मोस्ट? आपको तीन एक्टिविटीज दिए गए हैं, सबसे पसंदीदा एक्टिविटी आपकी कौन सी है? आपको एक्सरसाइज करना पसंद है, आपको मूवीज या बुक म्यूजिक सुनना पसंद है या देखना पसंद है, या फिर आपको रीडिंग करना पसंद है? गिव योरसेल्फ दोस पॉइंट्स, आप आंसर मत लिखिए, आप पॉइंट्स लिखिए, कितने मार्क्स मिल रहे हैं आपको, और ये मार्क्स आपकी इंटेलिजेंस मेजर नहीं कर रहा है या आपकी पर्सनैलिटी मेजर कर रहा है, सो डोंट गिव योरसेल्फ 20 इन ऑल द आंसर्स, ठीक है? ये गलती मत कीजिए ना, आप खुद ही लॉस में रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ वुड यू ज्वाइन ए सोशल इवेंट? आप छोटे ग्रुप के इवेंट्स में जाना पसंद करते हैं, या फिर आप लार्ज साइज इवेंट्स जाना पसंद करते हैं, या फिर आप जो होते हैं बहुत बड़े बड़े सेमिनार, 2,000, 2,000, 3,000 लोगों के साथ होते हैं, उसमें जाना पसंद करते हैं? आपको अगर तीनों में भी क्लैरिटी नहीं है, कमेंट और सॉरी राइट डाउन विच इज नियरेस्ट टू यू। बड़े लोग सोच रहे हैं, स्मॉल ग्रुप, लार्ज ग्रुप या सेवरल पीपल, व्हाट इज इट? अलोन ऑप्शन यहाँ पे होना चाहिए साथ में, और तो आप अलोन का रहेगा तो यू सेलेक्ट स्मॉल ग्रुप, स्मॉल ग्रुप इज योर ऑप्शन, क्योंकि दैट इज द नियरेस्ट टू द स्पेक्ट्रम, ठीक है? ये एक्चुअली एक साइंटिफिक मेथड है, दिस क्वेश्चंस आर स्टैंडर्डाइज्ड यूनिवर्सली, तो नियरेस्ट आप जो भी है उसको सेलेक्ट कीजिए। द नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉरी, आपके पास एजिलिटी ज्यादा है, आपके पास स्ट्रेंथ ज्यादा है, या फिर आपके पास डेक्सटेरिटी ज्यादा है? मैं समझाऊंगा आपको, एजिलिटी मतलब आप मूवमेंट में बहुत फास्ट हैं, आप झट से इधर से उठ के उधर भागेंगे, या फिर आप रनिंग में बहुत अच्छे हैं, आप एकदम क्विकनेस जिसको बोलते हैं, जब बॉक्सिंग देखा है ना आपने मोहम्मद अली का, हाउ क्विक इज, सो एजिलिटी इसको बोलते हैं कि हाउ क्विक यू आर इन डूइंग थिंग्स, ठीक है? सेकेंड थिंग इज स्ट्रेंथ, आप फास्ट मूवमेंट नहीं है, बट यू कैन लिफ्ट अ लॉट ऑफ थिंग्स, यू कैन पुश अ लॉट ऑफ थिंग्स, यू कैन डू अ लॉट ऑफ थिंग्स विद एनर्जी। थर्ड थिंग है डेक्सटेरिटी, डेक्सटेरिटी ये होता है कि आपने उंगलियों से आप कितने अच्छे हैं, क्या आपकी हैंड राइटिंग बहुत अच्छी है, क्या आप स्टिचिंग में बहुत अच्छे हैं, क्या आप बॉल घुमाने में बहुत अच्छे हैं, दिस शोज द एबिलिटी ऑफ योर हैंड्स, डेक्सटेरिटी इज द एबिलिटी ऑफ योर हैंड्स, स्ट्रेंथ आपकी ताकत है, एजिलिटी इज आपका मूवमेंट कितना फास्ट है। एक्सलेंट जगदीश, ओके अजय कुमार, नेक्स्ट क्वेश्चन, विच प्रॉब्लम वुड यू सॉल्व फर्स्ट? अगर आप किसी मुल्क के प्रेसिडेंट बन रहे हैं या प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं, आपके पास तीन ऑप्शन है, आप इकोनॉमी सुधारेंगे, या फिर जो फाइनेंशियल मार्केट संभालेंगे आप, या फिर हेल्थ सेक्टर, जो हॉस्पिटल सेक्टर है जिसे हम लोग हेल्थ सेक्टर बोलते हैं उसको सुधारेंगे, या फिर तीसरा ऑप्शन है कि आप एजुकेशन स्पेस में कुछ काम करना चाहें। इफ यू हैव द पावर, what would you do? Would you work on the economy? Would you work on the health sector? Or would you work on the education sector? See, I think it was me. Sanayin is class, as well. You are soon. Request brother Niyaz to please mute. Jo bhi unmuted hai, request all the brothers to please mute yourselves. Thank you. Ustak bhai bol rahe hai. Ustak bhai bol rahe hai. Ustak bhai bol rahe hai. Whosoever is on, please pick up your mic. It's a hard request. Sir, hello. Yes, sir, yes. Sir, आपके पास option होगा, sir, आप सबकी mic off कर सकते हैं. मुझे इसमें actually admin के पास option होता है, sir. Sir, if it is possible, give me co-host. I will do that because you are the host now, na. No? So okay, yes. I think you are in that. Okay, do. Hmm.
आपको मैंने अभी होस्ट बनाया है। बोलो इनको इनको म्यूट करो। तनवीर चाचू को बोलो अब वो कह रहा है सबको म्यूट। अगर हो गया तो मुझे वापस होस्ट बनाइए क्योंकि मुझे स्क्रीन शेयरिंग करना है। तनवीर भाई आप होस्ट हो, तनवीर भाई आप हो होस्ट, आप शोएब सर को वापस होस्ट बनाइए और मुझे को होस्ट बनाइए। हां हां मैं कर लूंगा, चलो कोई नहीं। ब्रदर टू शेयर योर स्क्रीन, आई डोंट थिंक यू नीड टू बी योर होस्ट एंड रिक्वेस्ट गिव द होस्टिंग राइट्स टू टीम ईएलआई पार्टिसिपेंट प्लीज। आई एम नॉट एबल टू डू इट बिकॉज़ द होस्ट डिसेबल्ड। जो होस्ट है वो प्लीज मुझे होस्ट बना दे। ओनली टीम टीएलआई होस्ट कैन बी होस्ट। आई हैव बीन रिक्वेस्टिंग सिंस अ लॉन्ग टाइम। Okay, and I will make it. Yeah, if you started sharing your screen, till the end you can share your screen, even if you're not the host, brother. Sure. Okay. Okay, I made you. Yeah, I will manage the mics. Thank you. Yeah, can you again give me the... Yeah. You please don't stop sharing your screen, so you will be able to do it till the end. Soon. Okay. And I am muting all the mics. I don't think we need anybody to unmute, right? I think I'm not able to share the screen because it's saying host disabled. Yeah, just give me a moment. I'll do it for you. Just I'll make you host in a moment. I am sorry for all the participants. Please go to the security and switch on the screen sharing to all participants. Then he can share the screen. No, sir. Asma is the host, main host. Who is the screen sharing? Do that person co-host. It is not necessary, sir. If Miss Asma can go onto security and she can off the I got the screen sharing option to every participant, then Shoaib sir will share the screen. I have done it now. I think you will be able to share. Thank you so much, and sorry for the break, everybody. So. Gathering all your attention here, let's get back. So हमारा question ये था कि अगर आपको ऐसा सुपर पावर मिलेगा, अगर आपको ऐसा रोल मिलेगा, अगर आपको ऐसा जिंदगी में ओहदा मिलेगा तो आप कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, इकोनॉमी, हेल्थ और एजुकेशन। आई होप यू ऑल आंसर दिस क्वेश्चन। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच वन आर यू, एक्सट्रोवर्ट। एक्सट्रोवर्ट ये लोग हैं जो एकदम बात करने में जबरदस्त है, जो एकदम ग्रुप में जाके एकदम अच्छे से बात करेंगे, आपके भी कोई दोस्त लोग होंगे। इंट्रोवर्ट्स ये लोग होते हैं कि वो अपने आप के बबल में रहेंगे, वो अपने आप से खुश रहेंगे। कोई पार्टिसिपेंट मुझे बोल रहे थे कि बीइंग अलोन दैट इज कॉल्ड इंट्रोवर्ट, आप इंट्रोवर्ट हैं, या फिर आज की दुनिया में एम्बिवर्ट कि आप दोनों भी हैं, यू आर अ मिक्स ऑफ एक्सट्रोवर्ट एंड यू आर अ मिक्स ऑफ इंट्रोवर्ट, सेलेक्ट वन। अगर आप कंफ्यूज हैं सेलेक्ट विच इज नियरेस्ट यू, और सेलेक्ट एम्बिवर्ट इफ यू आर नॉट श्योर व्हाट इट इज। So give yourself the marks, 0 है या 10 है या 20, don't write the answers because आपका calculation आपको मुश्किल होगा last में। आपकी style of thinking क्या है? Are you a quick thinker या फिर आप creative thinking कर रहे हैं या फिर आप logical thinking कर रहे हैं? Examples दूंगा। Quick thinker ये होता है आपके पास एक problem आई, आप उसका solution immediately देने ready हैं, अरे यार चलो let's ये कर दें। Second option creative thinker, जो option कोई नहीं दे रहा है आपकी group में, क्या आप वो option डिजाइन कर रहे हैं? देन यू आर ए क्रिएटिव वन, कि क्रिएटिव ऑप्शंस आप क्रिएट कर रहे हैं। थर्ड है लॉजिकल, लॉजिकल मतलब आप सारा डेटा एनालाइज करेंगे, सबसे बातचीत करेंगे, उसके बाद आप अपना डिसीजन लेंगे, ठीक है। हु आर यू, क्विक थिंकर, क्रिएटिव थिंकर और लॉजिकल थिंकर। थैंक यू फॉर सब पीपल हु आर पार्टिसिपेटिंग इवन ऑन द चैट बॉक्स, थैंक यू, इट शोज हाउ एक्टिव यू आर। लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्लाइड। सो या यू हैव फिनिश्ड ऑल योर 10 क्वेश्चंस, आई होप एवरीबॉडी हैज द आंसर्स टू इट। Now I give you 10 seconds to total all your scores. आपके पास 10 numerics होना चाहिए add करने के लिए, वरना आप कोई question miss किए हैं। मैं quickly सारा एक बार मैं आपको screen दिखा दूंगा। First question ये था, just recheck your answers. First question,
second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, or your 10th. I hope you have answered all. आपके पास सारे questions के answers हैं, तो थोड़े लोग मुझे answers भी comment कर रहे हैं, 120, 150, 140, 100. Excellent, excellent. बहुत बढ़िया, very ये group माशाल्लाह से very active है. I'm very happy to say this. I think there are 69 participants now. हमने अभी आपका एक basic assessment किया है. तो ये assessment 100% assessment नहीं है, but this is the first step to identify your personality. तो आपके रिजल्ट्स आई होप आपके पास हैं, थोड़े लोग रिजल्ट्स भी कमेंट कर रहे हैं. लेट अस सी आपके रिजल्ट्स का एनालाइज करेंगे अभी. अगर आपका रिजल्ट आंसर है 0 to 50, आपके न्यूमेरिक्स हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए. दिस इज साइंटिफिक, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, दिस इज साइंटिफिकली डिजाइंड प्रूवन. आपका पर्सनैलिटी टाइप है द गाइड, आप हैं द गाइड. आपके लिए रिलेटेबल जॉब्स जो हैं, आप एक कंट्री के वाइस प्रेसिडेंट बन सकते हैं, यू आर गुड एट मार्केट रिसर्च, आप सोशल वर्कर बन सकते हैं, आप टीचर बन सकते हैं, आप नर्स बन सकते हैं, आप गाइडेंस काउंसलर बन सकते हैं, आप पुलिस सर्विसेज में जा सकते हैं, या फिर आप मेडिकल टेक्नीशियन बन सकते हैं. दीज आर जस्ट सम एग्जाम्पल्स आउट ऑफ मेनी. अगर आपका द गाइड है, टेक अ स्क्रीन शॉट. आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट स्लाइड नाउ. आई होप जिसका आंसर ये आया है, एंड थोड़े लोग रिलेट भी कर रहे होंगे कि आपका आपके पॉइंट 0 to 50 है एंड यू आर ए टीचर. It's fantastic. Your results really very helpful for each and every one of you. Second is, agar aapke results 50 to 100 hain, you are called the artist. Aapki personality type hai the artist. To aap isme traveler ban sakte hain, traveling ke bhi aapko paise mil sakte hain, artist, designer, graphic designing, teaching, again, entrepreneurship, marketing. You can be a therapist, counselor, life coach, whatever it is. If you are from 50 to 100, you are called the artist. Take a screenshot, write it down, whatever you want to do it, please save this one. Aapko ye data kahin nahi milega. Ab jaake search kar lijiye Google mein. Theek hai? And the next part, 100 to 150, you are called the leader. Aapki personality jo hai, aap ek entrepreneur ban sakte hain, aap ek very good speaker, orator jise bolte hain, you are very good at talking, you are good at influencing. You can be a teacher also in this. You can be a judge. You can be a politician, you can be a manager at a very high level, you can be a principal of a school leading the entire team of teachers, you can be an advisor, you can be an accountant. If you opt from 100 to 150. ठीक है, थोड़े लोग बोल रहे हैं it's relatable, fantastic. Next slide. If you are from 150 to 200, you are called the scientist. ये the upper category का ये है, but there is nothing related to कि आप इसमें high हैं, उसमें low हैं, कुछ भी ऐसा नहीं है. In this category, you can be a scientist, you can be an astronaut, you can be a doctor, you can be an aircraft mechanic, you can be a veterinarian, you can be a pilot, biomedical engineer, you can be ethical hackers. इसमें आप designing कर रहे हैं, these are the things. ठीक है? So these are the results of your this one. अभी लेट अस टेक इट वन मिनट ब्रेक. आई वॉन्ट यू टू आंसर इन द कमेंट बॉक्स, वॉज इट रिलेटेबल, यस नो, दैट्स ऑल. ऑल द हाउ मेनी आर देयर नाउ, 68 पार्टिसिपेंट्स, कमेंट यस नो, रिलेटेबल यस, नॉट रिलेटेबल नो, यूजफुल यस, नॉट यूजफुल नो. थोड़े लोगों के लिए नो है आंसर, मुश्ताक के लिए नो प्रॉब्लम. थोड़े लोग यस है, यूजफुल यस, nearly थोड़ा लोग 50-50 है, no problem, fantastic. It's not useful, मुबशिर बोल रहे हैं, nearly, okay, yes, okay, okay, excellent, excellent, accurate, thank you so much. I will tell you the reason. जो लोगों को ये नहीं हुआ, आई विल टेल यू वंस, लेट मी शेयर माय स्क्रीन. मैंने इसमें आपसे कहा था पर्सनैलिटी असेसमेंट टेस्ट में
कि आपके जॉब आपके करियर मैपिंग के लिए ये चारों टेस्ट इंपॉर्टेंट है, हमने सिर्फ एक कवर किया और एक में भी दिस इज द बेसिक पॉइंट टू डू विद द ग्रुप्स। अगर आप मेरे साथ वन ऑन वन कर रहे हैं तो आई डू ए साइकोमेट्रिक असेसमेंट टेस्ट जिसमें आपका 25 पेज की रिपोर्ट निकल के आती है कि आप कौन सी इंडस्ट्री में वैल्यू ऐड करेंगे, कौन सी इंडस्ट्री में वैल्यू ऐड नहीं करेंगे, आपके स्किल्स क्या हैं, आपके हार्ड स्किल्स क्या हैं, आपके सॉफ्ट स्किल्स क्या हैं, आपको इंडस्ट्री एनालिसिस मिलेगी उसमें। अभी आपका इंडस्ट्री इन्वेंटरीज करना बाकी है, स्किल असेसमेंट वैल्यू असेसमेंट ये ग्रुप के साथ करना नामुमकिन है। सो इट इज जस्ट अ सैम्पल असेसमेंट टेस्ट विच इज टू हेल्प यू आइडेंटिफाई वेयर यू आर करेंटली, इट्स जस्ट टू गेट एन आइडिया। ठीक है, एक्सेलेंट। सो नेक्स्ट लेट्स गो, हम लोग कौन से पॉइंट में थे अभी? ये सब जल्दी खत्म हो जाएगा, टेंशन मत लीजिए, आपको नींद आ रही है, भूख लग रही है, जो भी है। पोटेंशियल हमने कवर कर लिया, पर्सनैलिटी हमने अभी कवर किया। वो सब करने के बाद थर्ड एस्पेक्ट ऑफ योर पी इज आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या उससे रिलेट कर रहा है। आई विल टेल यू एन एग्जाम्पल, अगर आपका पूरा एनालिसिस पिछले टू स्टेप्स में आपको लग रहा है आपको पायलट बनना है पर आप अभी कर रहे हो कॉमर्स बीकॉम, वो मिसमैच है। सो द एजुकेशनल बैकग्राउंड इज नॉट मैचिंग, वो इंटरवाइनिंग, उनकी शादी नहीं हो रही उधर। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आपका प्रोफाइल ऐड करना। मैंने प्रोफाइल ऐड कर लिया, देन आई गेट द नेक्स्ट स्टेप। आपकी नोटबुक में आपका प्रोफाइल लिखिए, अभी आई एम ए ग्रेजुएट डूइंग एमकॉम बीकॉम एमएड बीएड, आई एम ए टीचर, व्हाटएवर इट इज, राइट दिस डाउन। आई होप एवरीबॉडी इज एबल टू राइट दिस डाउन। ओके, हमने कवर कर लिया थर्ड पी। फोर्थ पी, अगेन नोटबुक्स रेडी रखिए आपने टू आइडेंटिफाई योर पैशन। टू क्वेश्चंस हैं, सिंपल, आंसर इट इन वन और टू सेंटेंसेस। व्हाट कैन यू टॉक अबाउट दैट व्हेन यू टॉक अबाउट इट यू लाइट अप। अगर मैं अभी, मेरे पास हैं, लेट मी टेक द नेम्स, अभी अगर मैं मुबशीर भाई को बोल रहा हूं कि आप ऐसी चीज पे बात कीजिए कि आप एकदम दिल खोल के बात कर सकते हैं, क्या वो दावा है, क्या वो लाइफ स्किल्स है, क्या वो कोचिंग है, क्या वो कुकिंग के बारे में है, क्या वो स्पोर्ट्स के बारे में है, राइट वन और टू थ्री थिंग्स राइट अबाउट इट। पब्लिक स्पीकिंग इन व्हाट, इन व्हाट, सोसाइटी के बारे में कि हमने किस तरह रहना, सोशल वर्क एंड सिविल राइट्स, फैंटास्टिक, ओके गुड, राइट दिस डाउन। अगर आपको चांस मिले किस बारे में बात करेंगे और एक घंटे में आप मजे से बात करेंगे, आपको तकलीफ ही नहीं होगी, आप स्टॉप ही नहीं होंगे, कोई और आपको बोल रहा है भाई बस करो अभी हम लोग को जाना है, ठीक है, ये अक्सर मेरे साथ होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इफ यू वेर फाइनेंशियली सिक्योर, अगर आपके पास ढेर सारा पैसा आपके अकाउंट में रखा है कि आप मरे तक भी उसको खा सकते हैं, देन व्हाट वुड यू डू विथ योर टाइम। आपको जॉब करने की जरूरत नहीं है, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिल से जवाब दीजिए इसका, दिल से जवाब दीजिए। आपके बैंक में पैसा भरा पड़ा है, आपको एक दिन भी जॉब करने की जरूरत नहीं है, आपके पास दिन के 24 घंटे हैं, आप उस 24 घंटों में क्या करोगे, राइट दैट डाउन। दावा करोगे, ट्रैवल द वर्ल्ड, इस्लाम, कम्युनिटी सर्विसेज, आई विल डू दावा वर्क एंड सोशल वर्क, फैंटास्टिक, फैंटास्टिक, व्हाट वुड यू डू, ये दो आंसर आपके नोटबुक में लिख लीजिए। आफ्टर योर प्रोफाइल इट्स कॉल्ड द पैशन, ठीक है, लेट्स गो टू द नेक्स्ट वन। आप ये सब चीजें ऐड करोगे, द सिक्स पी में से ये सब चीजें आप ऐड करोगे, आपका एजुकेशनल प्रोफाइल, आपकी पर्सनैलिटी, आपका ये, देन आपको मिलेगा एक पाथ, एक इंडस्ट्री आपको पता चलेगी। जैसे थोड़े लोगों ने कमेंट किया था ना कि मुझे सोशल वर्क करना है, आपकी इंडस्ट्री क्या हो गई मेरे भाई, सोशल सर्विसेज, एजुकेशन इंडस्ट्री, आपको सोशल माउंटेनियरिंग करना है, आपको फैंटास्टिक, आपकी इंडस्ट्री क्या हो गई, सर्विस इंडस्ट्री, स्पोर्ट्स इंडस्ट्री, नैरो इट डाउन, दो तीन इंडस्ट्री जहां आप बहुत बढ़िया काम कर सकते हैं, टीचिंग हो सकता है, एजुकेशन हो सकता है, सोशल वर्क हो सकता है, स्पोर्ट्स हो सकता है, सर्विस हो सकता है, मेडिकल फील्ड हो सकता है, मीडिया हो सकता है, सोशल मीडिया हो सकता है, इट कैन बी एनीथिंग। थिंक ऑफ फोटोग्राफी, फैंटास्टिक, तैमूरुल इस्लाम, आपने कहा कि फोटोग्राफी आपको करना है, इट्स अ सर्विस इंडस्ट्री, इट्स अ पैशन इंडस्ट्री, आप मीडिया में हैं,
बढ़िया, वेरी गुड। आपको एक रास्ता मिलेगा अगर वो आप जो पिछले स्टेप्स मैंने बोले थे अगर आपने उसको सीरियसली किया है, देन यू गेट एन इंडस्ट्री। इंडस्ट्रीज को हम लोग बोलते हैं रास्ता। एंड द लास्ट पार्ट ऑफ द फॉर्मूला फॉर यू गाइज इज टू हैव ए प्लान। अगर आपको इंडस्ट्री मिल गई, इंडस्ट्री से आपको इंडस्ट्री, फॉर एग्जाम्पल मैं बोलता हूँ, आपको इंडस्ट्री मिल गई डॉक्टर की, मेडिकल फील्ड आपको इंडस्ट्री है, बट आप कौन सी डॉक्टरी करेंगे उसमें? विल यू बी ए डेंटिस्ट? विल यू बी एन ऑर्थोपेडिक? आप क्या बनेंगे उसमें? आप ईएनटी बनेंगे? आप जर्नलिस्ट बनेंगे? आपका रोल निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है। फोटोग्राफी आपका इंडस्ट्री है, मीडिया आपका रोल क्या है? यू वांट टू बी अ प्रोफेशनल फोटोग्राफर, फोटोग्राफर में भी डू यू वांट टू बी ए वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर, डू यू वांट टू बी ए ह्यूमन फोटोग्राफर, या फिर मॉडल फोटोग्राफर, व्हाटएवर इट इज, यू कैन क्रिएट अ टाइमलाइन फॉर व्हेन यू कैन अटेन योर स्पेसिफिक रोल्स। अभी इस वक्त पे आप क्या कर सकते हो? इंडस्ट्री आइडेंटिफाई किया, आपका रोल आपने आइडेंटिफाई किया, आप टाइम लिखिए। आज मैं बीकॉम कर रहा हूँ, मुझे नेक्स्ट 2 साल में जब मैं बीकॉम खत्म करूंगा मुझे वो जॉब चाहिए। जब आपको पता चलेगा मेरा ड्रीम जॉब, जब आपको बिजनेस, फॉर एग्जाम्पल आपको बिजनेस करना है, बिजनेस करने के लिए व्हाट इज द गैप, ऐसी कौन सी चीजें हैं जो मुझे सीखना पड़ेगा दैट आई विल डू बेटर बिजनेस। आपको फोटोग्राफी करना है, व्हाट इज द गैप, आप कौन से कोर्सेस ले सकते हो फोटोग्राफी में कि आप एक अच्छा फोटोग्राफर बनो। आप टीचर हैं तो आप एक ऐसे कोर्स ले सकते हैं कि बच्चों को आप ऑनलाइन अच्छे से पढ़ा सकें। दैट इज द गैप। व्हाट डू यू वांट, व्हाट इज द गैप, वो सीढ़ी क्या है जिसे आप चढ़ के आपका जॉब बेटर हो सकता है, आपका जॉब सर्च एक लेवल आगे जा सकता है। दैट इज द ब्यूटी ऑफ इट। तो इसमें क्या है, द करियर चॉइस फॉर्मूला में आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको गूगल में सर्च कर लीजिए, आपको ये फॉर्मूला नहीं मिलेगा। This is self-crafted, designed, experimented by me and my team. सबसे पहला चीज है आपका potential, second चीज है आपकी personality, third चीज है आपका profile, educational profile, fourth है आपका passion, fifth है आपका path, and the last one will give you the plan. अब तक किसको ये session ठीक लग रहा है, समझ में आ रहा है? There are 50 participants. जो लोग भी अभी will finish the session very soon. And तक मैं I'm going to give you two documents which are really helpful for you. Thank you. Two documents which are really helpful for you. One document will be about your career guidelines. I'll be just sharing that. Just give me 1 second. Let me open that for you. Yes. एक डॉक्यूमेंट मैं आपको गिफ्ट में देना चाहता हूँ बिकॉज ऑफ दिस टीम, इतना अमेजिंग पार्टिसिपेंट के लिए, कि पूरी करियर की दुनिया में लिस्ट ऑफ कोर्सेस आपको इसमें मिल जाएंगे। आप यू नेम इट, यू हैव इट इन दिस कोर्स बुक। ओके, आप सिनेमाग्राफी करना चाहते हैं, आप डिजाइन करना चाहते हैं, ग्राफिक डिजाइनिंग, फोटोज, फोटोग्राफी, समबडी वाज सेलिंग अबाउट फोटोग्राफी, आपको वो करने में एक एक टॉपिक हमने लिया है, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग करना है, इंट्रोडक्शन कोर्स के बारे में, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका प्रोफाइल मैचिंग क्या है, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल क्या है इसका, डॉक्टरेट लेवल क्या है, कौन से यूनिवर्सिटीज इसको कर रहे हैं, और इन डिटेल कोर्स के प्रोवाइडेड है। ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर प्रोवाइडेड इन दिस वर्कबुक। अनदर वर्कबुक विच आई हैव, जस्ट 1 second, इज अबाउट हैंडबुक ऑफ करियर्स। ये यूजली पेरेंट्स के लिए है। मेरा ये स्क्रीन था, ओके, तो इसमें भी आपको, फॉर एग्जाम्पल आप साइंस स्ट्रीम में हैं, आप बीटेक कितने साल का कोर्स होता है, बीटेक में भी कितने सारे एरोनॉटिक होता है, ऑटोमोबाइल होता है, बायोलॉजिकल होता है, साइंसेस होता है, इसके बारे में करियर प्रोजेक्ट्स आप क्या क्या कर सकते हैं, कॉलेज टाइम कौन से कॉलेजेस, एरिया वाइज आप पटना में बैठे हैं तो पटना में कौन सा कॉलेज अच्छा है, ऑल ऑफ दीज थिंग्स आई एम गोइंग टू गिव इट टू यू फॉर फ्री। यस, लेट मी शेयर माई स्क्रीन अगेन। ठीक है, तो ये करियर चॉइसेस फॉर्मूला होने के बाद आई विल बी शेयरिंग ऑल ऑफ दीज डॉक्यूमेंट्स विथ यू। हाउ मेनी ऑफ यू वॉन्ट दीज काइंड ऑफ डॉक्यूमेंट्स एंड इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू? कमेंट यस इन द कमेंट बॉक्स, कमेंट यस इन द कमेंट बॉक्स। आंसर, थैंक यू सो मच। यस, यू विल बी गेटिंग द हैंडबुक, ए वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन विच आई विल बी शेयरिंग यू। एक मैं आपसे लिंक शेयर कर रहा हूँ अभी,
it's a feedback link for the session. I have not ended the session. Please be with me. Ek link share kar raha hu. It will take 2 minutes of yours to fill that form. Once you fill that form, I will send you your workbooks on your email. Okay? I am sharing the form. Please stop commenting so that you can see my form. It's called Bitly Career Success. Please click on the form. Take 1 minute right now to fill that form if you want the workbooks. क्योंकि मैं सिर्फ सीरियस लोगों को लेना चाहता हूँ इसमें. आई डोंट वांट टू शेयर द वर्क विद एवरीबॉडी एंड देन इट्स नॉट टेकन सीरियसली. आई डोंट वांट दैट. सिर्फ जो लोग सीरियस हैं इसके बारे में, आई वांट दीज पीपल टू क्लिक ऑन द लिंक, रजिस्टर. आई एम गोइंग टू सेंड यू इन ईमेल दीज टू वर्क बुक्स फ्री ऑफ कॉस्ट. वंस यू फिल द फॉर्म, कमेंट जस्ट इन द कमेंट बॉक्स. I'll not take more than 2 minutes here. We'll go to the last part. Okay. You have to register on the link to receive your free handbook of career choices and academic coursebook guides. Once you fill the form, comment yes. You have 1 minute to do it. Bahut basic sa form hai. It's a feedback form basically. And I'll get to know how many of you are really serious about it. Done. Aisha, thank you so much for doing it. There are how many participants? 51 participants. See, मैंने पहले शुरू किया था. There are 70 participants. जो लोग serious हैं वो अभी तक रुके हुए हैं. जो लोग और serious हैं to go ahead in their careers, वो लोग ये form fill up करेंगे and then they will go to the next step further. I am waiting for people to fill the form. Form link मैंने भेजा है आपको. Thank you, Ansar. Filling the form. I am sharing the link again. This link is very, very important. Thank you. Taimur, Mohammed Irfan, Perpendicular. Saima, Perpendicular, you please rename yourself. It's a very interesting name. I've seen it in a movie. This is the link. I want you to fill it. And my friends, what is the biggest thing in your life? We always dream small. The future you see, what is your future in your life? That you want to create an impact in this world. या फिर आप दाई बनना चाहते हैं, आप टीचर बनना चाहते हैं, आप सोशल वर्क बनना चाहते हैं. द फ्यूचर यू सी इज द फ्यूचर व्हाट यू गेट. आप जिंदगी में छोटा सोचेंगे आपको छोटा ही मिलेगा. आप जिंदगी में बड़ा सोचेंगे एटलीस्ट मरने से पहले कहीं ना कहीं उसको रीच तो करोगे आप. इफ यू एम फॉर द स्काई एटलीस्ट यू विल कैच ए स्टार. हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं कि अगर आप आसमान को एम करोगे ना तो एक सितारा तो हाथ में लेके मरोगे यार. तो ये सबसे बड़ी चीज है कि आपका फ्यूचर जो है आप डिसाइड करते हैं एंड बड़ा सोचिए. थैंक यू सो मच हु आई हैव सबमिटेड दिस. और याद भी करना और लिखना भी, ये पूरा. मगर कल अगर एक गलती भी मैं मारूंगी तो. हमारा ऑर्गेनाइजेशन का नाम है कॉल्ड द ऑल्टर्ड लेंस और हमको फॉलो कीजिए. ऑल्टर्ड लेंस माने लाइफ एनी विद अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव. हम लोग करियर कोचिंग करते हैं, लाइफ कोचिंग करते हैं. This was an honorary session for me with the Logical Islam. So it was an honor to be here. मैं अगर इजाजत हो तो Q&A भी मैं करना चाहता हूँ 5 मिनट के लिए सिर्फ. So ईशान का भी टाइम हो रहा है. बट मेरी फीस इस सेशन के लिए ये है कि आप हमारे सोशल मीडिया पर जाएं, सब्सक्राइब करें. ठीक है, आप मेरे इंस्टाग्राम पर जाएं, उसको फॉलो करें. ये मेरी फीस है इस सेशन के लिए. तो फ्री में मैं कुछ भी नहीं करता हूँ. तो ये सेशन फ्री नहीं है, इसकी फीस है. तो प्लीज इसकी फीस पे कर दीजिए. अगर द लॉजिकल इस्लाम टीम मुझे इजाजत दे रहा है तो वी कैन हैव 5 मिनट्स ऑफ क्वेश्चन एंड आंसर सेशन और एल्स वी कैन एंड दिस. आई एम ऑन टाइम, इट्स एग्जैक्टली 8:30. आई हैव फिनिश्ड दिस सेशन. आई वांट टू लिसन टू द फीडबैक. आई वांट टू लिसन टू द क्वेश्चन ऑफ द पीपल. यस ब्रदर, वी कैन कंटिन्यू फॉर 5 अदर मिनट्स. व्होएवर हैज एनी क्वेश्चंस, जिसे भी कुछ भी सवाल पूछना है, दे कैन रेज योर हैंड. ऑलरेडी एक ब्रदर सोल्जर ऑफ अल्लाह has already raised his hand, तो आप unmute करके आपका concern या सवाल जो भी है वो raise कर सकते. There is one another brother, Mubashir. Brother Mubashir, आप unmute करके please अपना सवाल पूछे.
अस्सलाम वालेकुम सर। मेरा सवाल ये है कि अगर सोसाइटी बहुत मोड़ के चल रही है तो हमें क्या करना चाहिए, यंग को क्या करना चाहिए कि वो सुधारे अपने सोसाइटी? सबसे पहले लाइफ में क्या है, अगर आपको लग रहा है कि सोसाइटी बहुत चेंज हो चुकी है, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू चेंज। मैं खुद एक सोशल वर्कर हूँ, मैं लायंस क्लब इंटरनेशनल का भी एक पार्ट हूँ, मैं उसका भी एक अहम हिस्सा हूँ। तो मैंने देखा कि इस दुनिया में कई सारे प्रॉब्लम्स हैं, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं, सोशल लेवल प्रॉब्लम्स हैं, एजुकेशन लेवल प्रॉब्लम्स हैं, हेल्थ लेवल इश्यूज हैं। बट स्टार्ट विथ यू, मुबशिर क्या कर सकता है, क्या मुबशिर सही है? सबसे पहले बी करेक्ट फर्स्ट, ठीक है, फिर सेकेंड।